सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल टिकटॉक शुएब को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट गेमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वेलकम टू गाइस माय ब्रांड न्यू वीडियो। वेलकम गाइस माय ब्रांड न्यू वीडियो। आज की वीडियो में ये बताऊंगा आपको कि आप अपने यूट्यूब में डाउनलोड कर सकते हैं एंड प्ले कर सकते हैं। आपने तो लाइक एंड सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना। मैं आपको लेकर ही मजेदार गेमिंग और टिकटॉक वीडियो लाता हूँ। आपको एक बात बताऊंगा हम आ चुके हैं अपने होम स्क्रीन पर। अब हमको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको क्या सर्च करना है, asphalt 9 लेजेंड। यानी सबसे ऊपर आ गया है। मैंने इसको अभी नया अपडेट बना के गाइस, इसका थोड़ा बहुत और न्यू फीचर्स आए इसके अंदर। आपको इसको डाउनलोड करके रख लेना है। एक्शन कार्ड ठीक है। 10 मिलियन लोग डाउनलोड कर सकते हैं। 10 मिलियन लोग डाउनलोड कर चुके हैं फ्रेंड्स इस गेम को। आपको क्या करना है, मैं आपको गूगल का लिंक देता हूँ। आपका ना यूसी ब्राउज़र तो होगा। आपको क्या करना है, यूसी ब्राउज़र डाउनलोड करने के लिए आपको टाइप कर देना है यूसी ब्राउज़र। ये पास है, ये आ गया। मैं भी इसको भी अपडेट मार दूंगा थोड़ी देर बाद। आपको क्या करना है, यूसी ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको क्या सर्च करना है, asphalt 9 एंड्रॉइड एपीके प्योर ठीक है। ये सबसे ऊपर लिंक दिख रहा है आपको, asphalt 9 फॉर एंड्रॉइड एपीके डाउनलोड। इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको डाउनलोड एपीके लिख रहा है, इसमें क्लिक करना है। डाउनलोड एपीके देखिए 1600 MB का, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, अपना पहले रुको एक मिनट। आपको क्या करना है, अभी आपको अपना गेम ओपन करते हैं। सोचिए तो पबजी ओपन हो चुका है। सोचिए तो पबजी ओपन हो गया है मेरा। एक मिनट गाइस। हाँ, सो ये गलती तो है, आपको asphalt 9 को ओपन करना है। ठीक है, आपको पूरा गेम प्ले दिखा देता हूँ मैं। आपने तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। आप सब्सक्राइब करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते गाइस। प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। आपके लिए हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपके कने पहुंच जाएगी। गेम स्टार्ट हो गया। देखिए स्टार्ट हो गया गाइस। देखिए आप इधर सब्सक्राइब नहीं कर सकते।